नमस्ते। आज हम बात करने वाले हैं एक सामान्य स्थिति के बारे में। उसका नाम है छींक आना। छींकें सब जन को परेशान करती है और एक एक बहुत बड़ा दुविधा उसके ज़िंदगी में पैदा हो सकती है छींकों के कारण। इसलिए होम्योपैथी का दवा एक बहुत अच्छा उपचार हो जाता है। ये जो दवा का नाम मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो उसी तरह आपको देना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू सिम्पटम के बारे में। अगर सिम्पटम है पेशेंट का कि छींक आना 1, 2 या 3 टाइम नहीं, पर बहुत छींकें आना, करीबन 20 से 30 छींकें आना, वो भी लगातार एक से लेकर एक। और वो कब आती है? वो सुबह को जब पेशेंट बिस्तर से उठ जाता है, उस टाइम पे बहुत सारे छींक आ जाती है। पेशेंट परेशान हो जाता है और नाक और आंखों में से बहुत सारा पानी निकल जाता है। पेशेंट को ठंडी हवा बिल्कुल पसंद नहीं है और थोड़ा भी हवा का झोंका आएगा तो उसका छींक बढ़ जाएगा। तो होम्योपैथी में अगर ये सिम्टम्स है तो एक बहुत अच्छा दवा है अमोनियम फॉस। वो आपको 30 सी में शुरू करना पड़ेगा, 4-4 गोली दिन में 3 टाइम। जब पेशेंट को अच्छा लगता है या उसका जो छींकें हैं वो कम हो जाती है, बाद में आप उसको पोटेंसी को बढ़ा सकते हैं 200 सी या 1 एम दिन में 3 या 4 टाइम। अगर आपके प्रैक्टिस में आपने ये केस के लिए बहुत सारे दवा दिया है और कोई भी फर्क नहीं हुआ है, तो इसलिए आप ये रेमेडी एक लास्ट रिसोर्ट में रखिए और उसका नाम याद कीजिए अमोनियम फॉस। ये रेमेडी बहुत सारे जन को बहुत सारे गुण गुण मिला है और आप भी आपके प्रैक्टिस में आजमाइए। थैंक यू वेरी मच। नमस्ते।